गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू बेटा, टुडे वी विल डू एक्सरसाइज 6B. एक्सरसाइज 6B वी विल डू परफेक्ट स्क्वायर. सम नंबर्स आर नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. हाउ यू विल नो कौन से नंबर्स हैं जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है? बेटा कीप इन योर माइंड, 1 का स्क्वायर हमारे पास क्या होता है 1, 2 का स्क्वायर 4, 3 स्क्वायर 9, 4 स्क्वायर 5 स्क्वायर 25, क्लियर. 6 का स्क्वायर 36, 7 49, 8 का स्क्वायर हमारे पास कितना होता है 64, 9 का स्क्वायर आपके पास क्या आएगा 81, एंड 10 का स्क्वायर आपके पास आएगा 100. मीन्स अगर आपके पास, अब अगर चेक करो, अगर आपके पास यूनिट डिजिट मीन्स वन्स प्लेस पे 1, 4, 9, 1, 4, 9, 6, 5, 6 फिर से आ गया, 9 फिर से आ गया, 4 फिर से आ गया, 1 फिर से आ गया, 0. अगर तो इनमें से आपके पास वन्स प्लेस पे कोई भी डिजिट है मीन्स वो आपके पास परफेक्ट स्क्वायर है. अगर आपके पास 2, 0 के बाद 1 है, 2, 2 के बाद 3 भी नहीं है इसमें, 4 है, 5 है, 6 है, 7, 8. अगर आपके पास यूनिट डिजिट में इन चारों डिजिट्स में से कोई भी डिजिट आता है 2, 3, 7 एंड 8 में से, देन वो नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है. सो दैट नंबर इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. नाउ वी विल स्टार्ट एक्सरसाइज 6B. 6B में हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है. वी हैव फर्स्ट क्वेश्चन, द फॉलोइंग नंबर्स आर नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. टेल मी विच नंबर्स आर नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. इसमें हमें ये बताना है. ओके, योर क्वेश्चन नंबर 1 इज, यस, योर फर्स्ट क्वेश्चन इज 1857. मैंने आपको अभी बताया था, इफ यूनिट प्लेस इज 0, 1, 4, 5, 6 एंड 9 में से है, देन द नंबर इज परफेक्ट स्क्वायर. इफ द यूनिट प्लेस इज 2, 3, 7 एंड 8, देन द नंबर इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. सो सी हियर, द यूनिट प्लेस इज 7, सो इट मीन्स 1000 यूनिट प्लेस इज 1. यूनिट प्लेस मीन्स वन्स प्लेस. सो 1857 इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. क्लियर? यू विल डू लाइक दिस वे. Firstly, you will write, we know that natural number ending in the digit 2, 3, 7 or 8 are not a perfect square. You will do the example number 6, page number 97. 97 pe example number 6 se same you will write like as. Clear? If the unit place is 2, 3, 7 and 8, then the number is not a perfect square. So, it means this one is not a perfect square. You will give the reason like this way. Clear? Okay. Now next me 0. Unit place is 0. So this one is a perfect square. This is not a perfect square. This number is not a perfect square. But part 2 is a perfect square. Now come on the question number 2. Question number 2. What will be the unit digit of the squares of the following number? इनमें से following number में से ये numbers दिए हुए हैं, इनमें से आपने इनका square का unit digit बताना है. अगर आप इसका square करोगे, question number 2, first part, your question is 7583. इसमें उन्होंने पूछा है कि इसके स्क्वायर का यूनिट प्लेस बताओ. अगर आप इसका स्क्वायर करने लग जाओगे, दैट्स टू मच डिफिकल्ट, ये बहुत लेंथी चला जाएगा. बट हाउ यू विल डू, सो यू विल डू ओनली स्क्वायर ऑफ यूनिट प्लेस. ओनली यूनिट प्लेस का आपने स्क्वायर करना है, स्क्वायर करके चेक करना. 3 का स्क्वायर 9, सो यूनिट प्लेस ऑफ दिस नंबर इज 9. हाउ यू विल राइट, you will write like this way. Example number 7,
The unit place of the square of number 79 is 1. Just you have to write like this way. How you will write? The unit place of 7583 is, unit place kaun sa hai iska? 9. You will write like this way. Clear? You will square only unit place. Unit place ka hi square karoge. Tab aap check karte na ki unit aapke paas unit place pe kya aata hai. Clear? No need to square of complete number. Complete number ka square nahi karna. Similarly, part 2, you will square 8. You will square the number 8. 8 ka square 64. 8 ka square 64. So, what is the unit place in 64? 4. So, in part 2, ki question hai hamare paas 3978. What you will write? You will write the unit place of 3978 is 4. Unit place iska kya aega? 4. Clear? Iska unit place aapke paas aega? 4. Like this way you will complete your part, question number 2. Similarly, 4 ka square karoge 16. 16 mein unit place pe kya hai? 6. So, the unit place of 1234 is 6. Clear? Like this way you will complete your question number 2. Now, which of the following number are square of even numbers? Aapne batana hai ki inme se kiska square even number aayega? Kiska square even number aayega? Keep in your mind, जब आप even numbers का square करोगे, then answer is even number. If you will square the odd numbers, then answer will be odd number. Clear? Now, you have this one even number, 1444. Even number है, इसका square भी even number आएगा. इसका square भी even number आएगा. ये अभी मैंने आपको पहले बताया, I have already told, no need to do the square of complete number. You can square only once place. Only once place ka square kar sakte ho. Isse aapko pata chal jayega ki iske unit place pe kya aayega. Unit place se hi hame pata chalta hai na ki number is even or odd. Agar unit place pe aapke paas sirf aap once place ka square karke dekh lo, aapke paas unit place pe kya aayega? Obviously hai even number ka square to even hi aayega. 2 ka square 4, 3 odd hai. 3 ka square 9 भी odd है. हमेशा even number का square even आएगा and odd number का square odd आएगा. So, question number 3 में which of the following are square of even number? But how you will write? You will write, your number, question number 1, number is 1444. Firstly, you will write the statement. इसमें हमने क्या बताना है? इसका स्क्वायर बताना है कि इवन और ऑड. फर्स्ट यू विल राइट 1444 इज इवन नंबर. इज इवन नंबर. सो इसका स्क्वायर भी क्या आएगा? 1444 स्क्वायर इज आल्सो इवन. इसका स्क्वायर भी क्या होगा? इवन. ओके. Now, which of the following are square of even number? हमने square हमने even ही बताने हैं. This one is odd. No need to solve it. You will write this one is a odd number. So square is also odd number. You will do example number 9 same as. This one is odd. 393 is odd number. So square is also odd. Clear? If number is even, then square is also even. Similarly, you will do question number part 2 and 3. Now come on the question number 4. Which of the following are square of odd number? Odd numbers mein, isme kaun se number ka square aapke paas odd aa raha hai? Abhi main bataya, abhi. Question number 4. First question. First part hai 576. This one is a even number. How you can know this one is
sequence number. Unit place is 2, 0, 2, 4, 6 and 8. अगर आपके पास यूनिट प्लेस पे, ये तो आप सेकेंड क्लास से करते आ रहे हो, ये नॉट द कंसेप्ट. अगर यूनिट प्लेस पे 0, 2, 4 एंड 6 और 8 में से नंबर आता है, देन द नंबर इज इवन. सो 576 इज इवन नंबर. सो स्क्वायर इज 576, स्क्वायर इज इवन. इवन नंबर का स्क्वायर इवन होगा. ऑड का स्क्वायर ऑड, तो इसमें ऑड नंबर कौन सा है? 625. राइट, 625. क्लियर, 625 इज ऑड नंबर, इज ऑड नंबर. सो 625 का स्क्वायर भी क्या आएगा? इज ऑड. क्लियर है? सो नाउ कम ऑन द क्वेश्चन नंबर 5. सिमिलरली बेटा यू विल डू पार्ट 3 ऑल्सो. क्वेश्चन नंबर 5, इवेल्युएट द फॉलोइंग. अब इसको हमने इवेल्युएट करना है. आपके पास 39 का स्क्वायर है माइनस 38 का स्क्वायर है. यहाँ पे आप आइडेंटिटी भी यूज कर सकते हो. ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर किसके इक्वल होते हैं? ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर किसके इक्वल होते हैं? ए प्लस बी एंड ए माइनस बी. क्लियर, दिस वन आइडेंटिटी यू कैन यूज हियर. यस, क्वेश्चन नंबर 5 फर्स्ट पार्ट क्या है? 39 का स्क्वायर माइनस 38 का स्क्वायर. ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, दिस वन इज इक्वल टू ए प्लस बी. इन दोनों को एक बार प्लस में लिखना है और इन दोनों को एक बार माइनस में लिखना है. इन दोनों को एक बार प्लस एंड वन टाइम यू विल डू बोथ नंबर्स इन सब्ट्रैक्शन. क्लियर? ओके, 39 प्लस 38, 9 प्लस 8 17, 1 कैरी, 6 प्लस 1 7 एंड 39 माइनस 38 दैट इज 1. इसका मीन्स क्या होता है? ब्रैकेट में दोनों नंबर्स पड़े हैं, मीन्स पड़ा 77 मल्टीप्लाई 1 दैट इज इक्वल टू 77. वन मोर वे, इसका एक और वे है. सी दिस वन एग्जाम्पल, यू कैन अप्लाई दिस वन फॉर्मूला ऑल्सो. एग्जाम्पल नंबर 10, कौन सा फॉर्मूला? यस, फॉर्मूला है हमारे पास एन प्लस वन का स्क्वायर माइनस एन स्क्वायर. वो किसके इक्वल होता है? टू एन प्लस वन. वो किसके इक्वल होता है? टू एन प्लस वन. सी देखो, एन नंबर क्या है? 38, 38 का स्क्वायर है. एन प्लस वन 38 प्लस वन 39, यहाँ पे 39 का स्क्वायर है. वो किसके इक्वल है? 2n प्लस 1. 2n, n कौन सा मैंने अभी बताया था? 38 प्लस 1. क्लियर, मल्टीप्लाई कर दो. 8 टू 16, 1 कैरी, 2 3 6 प्लस 1 7, 76 प्लस 1 77. क्लियर, यू कैन अप्लाई दिस वन फॉर्मूला ऑल्सो एंड दिस वन फॉर्मूला ऑल्सो, जो आपको इजी लगता है. क्लियर, सिमिलरली इन दिस वे यू विल कंप्लीट योर क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3, पार्ट 2 एंड 3. दिस वन फॉर्मूला इज वेरी इजी. वन टाइम एड, बोथ नंबर्स एड एंड वन टाइम सबट्रैक्ट. क्लियर, ओके. नाउ कम ऑन द क्वेश्चन नंबर 6. क्वेश्चन नंबर 6, विदाउट एडिंग फाइंड द सम. अब इनको ऐड करने में तो बहुत टाइम लगेगा, इनको विदाउट एडिंग फाइंड द सम. डायरेक्ट सम बताना है इसका. क्लियर, कैसे बताओगे? यस बेटा, इसका फॉर्मूला होता है जितनी ये टर्म्स हैं उनका स्क्वायर कर दो. कैसे बेटा? सी दिस वन एग्जांपल, एग्जांपल नंबर 11. हर एक क्वेश्चन की एग्जांपल साथ में दी हुई है आपको. क्वेश्चन नंबर 11 में क्या है आपके पास? जो जितने नंबर्स हैं उसका स्क्वायर कर दो. कैसे? यहाँ पे आपके पास कितने नंबर्स हैं क्वेश्चन नंबर 6 में? 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 प्लस 11 प्लस 13 प्लस 15 प्लस 17 प्लस 19 प्लस 21 प्लस 23 प्लस 25. कितने नंबर्स हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
सो सम ऑफ 13 ऑड नंबर्स, क्या लिखोगे? सम ऑफ फर्स्ट 13 ऑड नंबर्स, क्या आएगा? 13 प्लस किया हमारे पास क्या आता है? 169, ठीक है? 13 का स्क्वायर क्या होगा? 169. सो इन दिस वे यू कैन डू द डायरेक्ट सम ऑफ ऑड नंबर्स. जो आपके पास फर्स्ट ऑड नंबर चाहे 7 आ जाए, जैसे इस क्वेश्चन इसमें आपके पास 7 ऑड नंबर्स का है, 11 ऑड नंबर्स का है, क्वेश्चन में हमारे पास 13 ऑड नंबर्स का था. क्लियर? नाउ क्वेश्चन नंबर 7, एक्सप्रेस 144 एज अ सम ऑफ 12 ऑड नंबर्स. आपने 144 को 12 ऑड नंबर्स में एक्सप्रेस करना है. जैसे यहाँ पे हमने 81 को सम ऑफ 9 ऑड नेचुरल नंबर्स में करना था. 9 नंबर्स लिखने हैं, कौन से? ऑड, स्टार्टिंग से लिखने होते हैं. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, कितने लिखने हैं? 9. इसमें हमने कितने लिखने हैं? 12 लिखने हैं. सो क्वेश्चन नंबर 7 में कैसे लिखोगे? 12 लिखने हैं हमने. 1 + 3 + 5 + 7 + 9 + 11 + 13 + 15 + 17 + 19 + 21 कितने हो गए? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. क्लियर? जस्ट दिस वन इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन कि 140 की जब आप इनको प्लस करके देखोगे आपके पास सम 144 आएगा. नाउ क्वेश्चन नंबर 8, एक्सप्रेस ईच ऑफ द फॉलोइंग एज अ सम ऑफ 2 कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर. इनको 2 कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स में एक्सप्रेस करना है, उनके सम में. क्लियर? हाउ यू विल सॉल्व? एग्जांपल नंबर 13, वी नो दैट स्क्वायर ऑफ एनी ऑड नंबर कैन बी एक्सप्रेस एज अ सम ऑफ 2 कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर विच आर गिवन बाय, इसका फॉर्मूला होता है एन स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 2 एन स्क्वायर प्लस 1 अपॉन 2. क्या फॉर्मूला होता है? एन स्क्वायर प्लस 1 अपॉन 2 एन स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 2. एन हमारे पास क्या है यहाँ पे? 17. क्या है हमारे पास? 17. सो 17 स्क्वायर प्लस 1 ओवर 2 17 स्क्वायर माइनस 1 ओवर 2. 17 का स्क्वायर क्या होएगा? 17 का स्क्वायर होता है 289. 289 प्लस 1 ओवर 2 289 माइनस 1 ओवर 2. यस, 289 प्लस 1 कितना हो गया? हाँ जी, 290 अपॉन 2 एंड आपके पास आ गया 288 अपॉन 2. जब आप इसकी कटिंग करोगे, डिवाइड करोगे, 1, 4, 5, 1, 4, 4, ये आगे ना आपके पास कंसेक्यूटिव नंबर. कंसेक्यूटिव नंबर कौन से होते हैं? जो लगातार होते हैं, एक साथ वाले होते हैं. सो जैसे यहाँ पे आपके पास कौन सा नंबर आया है? 220 एंड 221. सिमिलरली इन दिस क्वेश्चन यू हैव टू कंसेक्यूटिव नंबर, दैट इज 145 एंड 144. क्लियर? ओके, दिस वन इसको हमने किस में एक्सप्रेस करना था? सम ऑफ टू कॉन्सिक्यूटिव नंबर. सो इसके बीच में हमने क्या करना है? सम डालना. सम में एक्सप्रेस करना है हियर प्लस. क्लियर? नाउ कम ऑन द क्वेश्चन नंबर 9. सिमिलरली क्वेश्चन नंबर पार्ट 2 एंड 3 यू विल डू योर सेल्फ. क्वेश्चन नंबर 9, हाउ मेनी नॉन परफेक्ट स्क्वायर आर लाइज बिटवीन द स्क्वायर ऑफ फॉलोइंग नंबर्स. इनके स्क्वायर्स में कितने नॉन परफेक्ट स्क्वायर आएंगे जब आप इनका स्क्वायर करोगे? जैसे 11 का स्क्वायर आपके पास 121 हो गया. क्लियर? 12 का हो गया 144. अब 121 से लेके 444 के बीच में कितने नॉन परफेक्ट स्क्वायर आएंगे? अगर हम देखने लगे 121 से बहुत टाइम लगेगा. सो इसका फॉर्मूला होता है आपके पास, ये देखो, हाउ मेनी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स आर देयर बिटवीन द स्क्वायर ऑफ दीज नंबर. वी नो दैट देयर आर टू एन नॉन परफेक्ट स्क्वायर
टू एन हमारे पास होते हैं नॉन परफेक्ट स्क्वायर, स्क्वायर ऑफ एनी नंबर्स. अगर आपके पास कोई नंबर है एन एन प्लस वन, मीन्स कॉन्सिक्यूटिव नंबर है, एक नंबर के साथ वाला एक दूसरा नंबर है, उनके बीच हमने अगर क्या निकालना हो, नॉन परफेक्ट स्क्वायर निकालने हो, तो उसका फॉर्मूला होता है 2n. क्लियर? सो हाउ यू विल सॉल्व यू विल राइट, वी नो दैट 2n, देयर आर 2n नॉन परफेक्ट स्क्वायर n n n plus 1. अगर आपके पास कोई नंबर्स ऐसे हैं साथ वाले कॉन्सिक्यूटिव नंबर है, तो उनमें नॉन परफेक्ट स्क्वायर कितने होते हैं? 2n. हियर n इज 11, n प्लस 1 इज 12, सो नॉन परफेक्ट स्क्वायर 2n. 2 × 11, क्योंकि n हमारे पास क्या है 11, सो 22. तो नॉन परफेक्ट स्क्वायर हमारे पास कितने आ गए? 22 आर नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर, नॉन परफेक्ट स्क्वायर. क्या आ गए? नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स किसके बीच में है? बिटवीन स्क्वायर ऑफ. Clear? Like this way you will do question number 9. Question number 9, part 2 and 3 you will do yourself. Come on the question number 10. Question number 10 में है, observe the following pattern. Pattern को observe करना है. जब हमने pattern को observe किया, see 2 square minus 1 square, अगर इनके बीच में minus है, तो वो equal में plus लिख रहा है वो numbers को. अगर बीच में minus है, तो वो प्लस लिख रहा है. अगर माइनस है, तो वो नंबर्स का प्लस लिख रहा है. अगर स्क्वेयर्स में माइनस है, तो वो नंबर्स का प्लस आ रहा है. जब उन नंबर्स के स्क्वेयर्स के बीच में माइनस का साइन है, तो वो सिंपल आपके पास प्लस में आ रहे हैं वो नंबर्स. यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन नंबर है 136 का स्क्वेयर माइनस 135 का स्क्वेयर, इनके बीच में क्या है? स्क्वेयर्स के बीच में माइनस. तो मुझे क्या लिखना है इन नंबर्स के बीच में? प्लस. जब आप इनको प्लस करोगे, 5 + 6 = 11, 1 × 6 + 1 = 7, 2. यू विल गेट 271. पैटर्न को ऑब्जर्व करना. अगर स्क्वेयर्स के बीच में नंबर्स के स्क्वेयर के बीच में माइनस है, तो यू विल राइट द प्लस स्क्वेयर नंबर्स. यस, कम ऑन द क्वेश्चन नंबर 11. राइट द स्मॉलेस्ट नंबर इज एज गिवन. यस, योर क्वेश्चन इज पार्ट 116. You have to write the Pythagorean triplet. You know Pythagorean triplet हमारे पास कौन कौन से होते हैं? Firstly you will write Pythagorean triplet. कौन कौन से हैं हमारे पास? 2n, m square minus 1, n square plus 1. सबसे स्मॉल पाइथागोरियन ट्रिपलेट कौन सा है हमारे पास? 2n. दैट मींस यू हैव गिवन स्मॉलेस्ट मेंबर इज गिवन एज 16. मीन यू हैव 2n इक्वल टू 16. सबसे छोटा पाइथागोरियन ट्रिपलेट आपको गिवन है. सो m क्या होगा? 2n इक्वल टू 16. 2 डिवाइड m इक्वल टू 8. क्लियर? इफ यू हैव m, देन यू कैन फाइंड अनदर ट्रिपलेट. m square minus 1, m is 8, 8 square minus 1, that is 64, minus 1, 63. m square plus 1, m is 8, 8 square plus 1, 64 plus 1, that is the 65. So, you have 3 Pythagorean triplets. Kaun kaun se hai hamare paas? So, the Pythagorean triplets. So,
मैट्रिक्स कौन कौन से आए हैं हमारे पास, 8, 63, 65। क्लियर, ये आपके पास पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स हैं। कैसे, यू हैव 3 पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स, 2m² - 1m² + 1। स्मॉलेस्ट पाइथागोरियन ट्रिपलेट यू हैव गिवन मींस टू से फिगर। क्लियर, इन दिस वे यू विल कंप्लीट योर पार्ट 2 एंड 3। नाउ कम ऑन द क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 इज इवेल्युएट द फॉलोइंग, इनको आपने इवेल्युएट करना है, बहुत सिंपल है ये तो। 2/9 का स्क्वायर मींस यू हैव टू राइट 2/9 टू टाइम्स। इफ अगर कटिंग हो रही है देन यू कैन डू इट, अदरवाइज नो नीड टू डू, यू विल जस्ट मल्टीप्लाई 2 2 2 4, 9 9 81, सो 4/81 इज योर आंसर। सिमिलरली पार्ट टू यू हैव -7/13 का स्क्वायर मीन्स -7/13 यू विल राइट 2 times, -, कैंसिल, सो 7 7 7 7 7 49, 13 13 163, सो इट इज योर आंसर। क्लियर, ओके। Similarly, part 3, you will do yourself. Come on the question number 13. Using the identity, इसको evaluate करना है, इस वाली identity को use करके. How you will do? Your question is 112. पहले उसको इसकी form में बनाओ. a + b means 100 + 12. 112 को हम 100 + 12 भी लिख सकते हैं. अब this one is your a and this one is your b. यहाँ पे fill करते जाओ. ए स्क्वायर, ए क्या है 100 का स्क्वायर प्लस 2, ए क्या है, व्हाट इज ए 100, बी क्या है 12 प्लस बी स्क्वायर, बी क्या है 12 स्क्वायर। नाउ एक्सपैंड, 100 का स्क्वायर 10,000, 24 से मल्टीप्लाई करोगे 2400 प्लस 12 12 144। व्हेन यू विल डू एड ऑफ दीज 3 नंबर्स, योर आंसर इज 4 4 5 2 1, सो योर आंसर इज 12,544. Your answer is 12,544. Similarly, जैसे बेटा इसमें प्लस है, सिमिलरली नेक्स्ट में माइनस है, यू विल डू योर सेल्फ। 699 को माइनस में लिखोगे 700 - 1। क्लियर, नाउ 15, लूजिंग द आइडेंटिटी, a + b a - b, ये किसके इक्वल है, a² - b²। इवेल्युएट दिस, इसको आपने इवेल्युएट करना है। हाउ यू विल डू, फर्स्टली आपने इसको इस फॉर्म में बनाना है, a + b a - b मींस a + b 50 + 1 एंड 50 - 1, प्लस में और माइनस में। दिस वन इज योर ए एंड दिस वन इज योर बी, सो व्हाट यू विल राइट हियर, a b, क्लियर। क्या करना है, a स्क्वायर मीन्स 50 का स्क्वायर माइनस b स्क्वायर हमारे पास क्या है 1, 50 का स्क्वायर आपके पास क्या आएगा 2500, 1 का स्क्वायर 1, सो यू विल राइट हियर 10 - 1 9 9 4 2, 2499। सो इन दिस वे यू विल कंप्लीट योर एक्सरसाइज 6b। बट इफ यू हैव एनी क्वेरी देन यू कैन डिस्कस विथ मी। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।